तुम्हारे घर में जो बिस्तर है लकड़ी का, जो सोफा है लकड़ी का, जो खिड़की है लकड़ी की, वो सब निकाल के फेंक दो। और क्योंकि तुम मेरे को बोलते हो कि मैं लकड़ियां काटता हूँ तो मैं नेचर को हार्म पहुंचा रहा हूँ, तो भाई तुम जो घर में यूज करते हो उसका क्या, वो कोई यूज को बताएगा नहीं। खुद के घर में आधे से ज्यादा लकड़ी का सामान है और बस कमेंट करना है आगे के लकड़ी का काम मत करो, नेचर को हार्म पहुंचा रहे हो। भाई सारी दुनिया में लकड़ी का काम चलता है और सबको लकड़ी की सब चीजें की बहुत जरूरत है। सब अपने घरों में लकड़ियों को लगवाते हैं और टेबलें हो गई होटल में या कॉलेजेस में बेंचेस हो गई। अब छोड़ो इन बातों को, अब मैंने भाई अपने आप को एक्सप्लेन करना बंद कर दिया। चाहे मेरे बारे में कोई कुछ भी बोले, अब मैं कभी एक्सप्लेन नहीं करूंगा, ना किसी का कोई रिप्लाई दूंगा अब से, क्योंकि अब मेरे को फालतू में पंगे में नहीं पड़ना। हर किसी को मैं अगर रिप्लाई देता रहूंगा तो भाई मेरा ये एनर्जी खराब होगी, मेरा टाइम वेस्ट होगा। तो आज का सारा काम हम निपटा के अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करता हूँ आराम से। उसके बाद उनके लिए लेता हूँ गन्ने का जूस और बैठ के सब साथ में पीते हैं, भाई मजा आ जाता है।